मन के रेडी हो चुका है और हमारे ट्रैक्टर भी आज स्पेशल। तो आपको हमारा काम कैसे लगाते हैं मुझे बताइएगा। जय श्री राम। और आपको भी इनमें से कोई गिफ्ट चाहिए दोस्तों तो मुझे फॉलो करो, सब्सक्राइब करो और ऐसे चुपचाप घर आ जाएगी रात में। तो देर मत करो दोस्तों, ऐसे गिफ्ट पाने के लिए जल्दी फॉलो कर लो, सब्सक्राइब करो। जय श्री राम। तो भाई जय श्री राम। तो मैंने आपको बोला था कि अगर आप भी चाहते हो तो मेरे भगवान कितना प्यारा है, कितने सारे ट्रैक्टर दोस्तों, बहुत बढ़िया। जय श्री राम।